अद्भुत दृश्य। ये देखो, ये जो जगह थी हमने ख़त्म कर दी हम सब ने मिल कर के, और जो है इनको ये जगह बहुत पसंद आई। ये देखो, गौरैया चिड़ा और चिड़िया दोनों आ गए हैं, और भी आ गए हैं। देखो ये भी आ गए। अब अपना घोंसला इसमें आराम से बनाएंगे। ये घोंसले और भी लगा रखे हैं यहाँ पे। तो ये जो दृश्य जो है पहले दिखा करते हम, अब देखना को रह गया, क्योंकि ये झोपड़ियाँ हमने ख़त्म कर दी। तो अपने आसपास एक झोपड़ी ज़रूर बनाओ इस तरह की, ताकि गौरैया अपना बसेरा बना सके। गौरैया ख़त्म हो रही है, इसको बचाओ आप। बहुत सुंदर चिड़िया आप हमारे आसपास रहती है घरों में। देखो ये और भी आ गए, बहुत सारी चिड़ियाँ हैं ना, एक दिन में आ गई यहाँ पे।